बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक तरफ तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान पाकिस्तान के अंदर हर तरफ परेशानी नजर आती है, लंगर खाने खो रहे हैं, बहरान पर काबू पा रहे हैं, भैंसे बेच रहे हैं, एक एक चीज पाई बचा रहे हैं, लेकिन माफिया उनसे कंट्रोल नहीं हो पा रहा। किसी भी सूरत उनसे माफिया कंट्रोल नहीं हो पा रहा। अब आप देखिए कि एक अवार्ड शो जो कि दुबई में मुनक्किद होता है और ये पाकिस्तान की तारीख का बड़ा ही अजीबोगरीब अवार्ड शो था। मजीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। जिसको पाकिस्तान इंटरनेशनल स्क्रीन अवार्ड यानी पीसा के नाम से मुखातिब किया जाता है। इस अवार्ड शो के अंदर सबसे ज्यादा अजीबोगरीब बात यह है कि इमरान खान का रियासत मदीना का कॉन्सेप्ट किधर जा रहा है। कौम यहाँ पर आटे चीनी के बहरानों के लिए मर रही है और आप प्राइवेट जेट्स लेकर जा रहे हैं, लोगों को यहाँ से लेकर दुबई ले जा रहे हैं, यहाँ पर पार्टीज हो रही हैं और जो पाकिस्तान के अंदर तबाही इस मीडिया के जरिए आ रही है उस पर इमरान खान मुकम्मल तौर पर खामोश है या उनको समझ नहीं आ रही इस माफिया को कंट्रोल कैसे करना है। क्या पाकिस्तान में अभी तक किसी एक भी ऐसे माफिया के खिलाफ कार्रवाई हुई जो मीडिया में अपना पैसा बहाए? यानी इतना पाकिस्तान अमीर हो चुका है कि अब पाकिस्तान के अंदर किसी को जाना है तो हर एक के पास इतने प्राइवेट जेट्स हैं कि आप 50 चक्कर लगाएं या 100 लगाएं, 10 लगाएं और कहा यह जाता है जी इसमें तो ट्रॉफीज लेकर जानी है इसीलिए हम प्राइवेट जेट्स लेकर जा रहे हैं। लेकिन जो सूरत हाल, जो तस्वीरें हमारे सामने आती है, ऐसा लगता है कि पाकिस्तान तो शायद सरपास कर गया है बड़े बड़े ममालिक को, लेकिन माफियाज इमरान खान से कंट्रोल नहीं हो पा रहा। कि आपका रियासत मदीना की सूरत हाल ये है कि जहां पर आपके आधे से ज्यादा जितनी सेलिब्रिटीज है उन्होंने कपड़े उतारने शुरू कर दिए हैं। कोई तमीज नहीं है कि हम रियासत मदीना बनाना है नहीं बनाना। फहाशी के मुकम्मल तौर पर रिकॉर्ड तोड़े जा रहे हैं। आपकी ड्रामा इंडस्ट्रीज हो, आपकी फिल्म इंडस्ट्रीज हो, जितना काला धन है माफिया का वो इसमें लगाकर इसको वाइट करता जा रहा है और आप उसको रोकने वाले नहीं है। क्या वाकई पाकिस्तान के हालात इतने ज्यादा खराब हो चुके हैं या इतने ज्यादा बेहतर हो चुके हैं कि अब हम इन तमाम चीजों को कि प्राइवेट जेट्स लेकर जाएं? किन के हैं ये प्राइवेट जेट्स? पैसा कौन स्पॉन्सर कर रहा है? कहां से आ रहा है? माफियाज अपना पैसा इमरान खान की हुकूमत में कमा रहा है और शायद इतना पैसा तो उन्होंने आज से पहले हुकूमतों में ना कमाया हो जितना अभी कमाया जा रहा है और मीडिया के जरिए उसको वाइट मनी किया जा रहा है, लेकिन वो कंट्रोल में नहीं आ रहा। इस तमाम तस्वीरों को देखकर जहां पर फहाशीज के रिकॉर्ड टूट रहे हैं कि आप रियासत मदीना बना सकते हैं, दूसरी जानिब आप देखिए फवाद चौधरी हो, श्री मजारी हो, ऐसे ऐसे आपके दीन बेजार लोग आपकी असम्बलियों में बैठे हैं, फरूक नसीम जैसे। या तो आप रियासत मदीना के बारे में कह दें हमसे नहीं बनाई जाती, आप इनको कंट्रोल नहीं कर सकते। ये पैसा जितना भी है आपके अवार्ड शोज या इन तमाम, ये बेसिकली माफियाज आपके काम करते हैं यहाँ पर। और माफियाज देख लीजिए किस तरह कल्चर आपका डिस्ट्रॉय कर रहे हैं। तैयब उर्दुगान ने खड़े होकर कहा था स्पीच करते हुए कि एक तो लेट शादियां और दूसरा जितनी फहाशी है इसके पीछे मीडिया पूरे इंटरनेशनल एजेंडे पर चल रहा है, लेकिन आपको यहाँ से रोका नहीं जाता। अब पाकिस्तान की सोसाइटीज देखें, हमारे यहाँ पर क्या सूरत हाल, लोगों के पास पैसा नहीं है। जब वो देखते हैं कि इन लोगों को प्राइवेट जेट्स लेकर आ रहे हैं, इमरान खान इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर पाते, यहाँ लंगर खाने खुलवाए जा रहे हैं, यहाँ पर एक एक बंदे के लिए बिस्तर बिछाया जा रहा है, तो कहां पर गई वो सूरत हाल? वो कहां पर गया एहतसाब के नारे? इनके पास जो पैसा आ रहा है क्यों इन पर हाथ नहीं डाला जा रहा? क्योंकि आपके पॉलिटिशियंस का पैसा इसमें लगा हुआ है, आपके सियासतदानों का, चीनी माफिया, कार माफिया, इन सब ने जो मिसाल के तौर पर अब आप देख लें कि पूरी दुनिया में जो ये स्मगलिंग होती है, जो एक्सपोर्ट किया जाता है, हम स्मगलिंग करके उसका जो पैसा आता है उसको वाइट किस तरह किया जाता है? आपकी ड्रामा इंडस्ट्री में पैसा लगता है। अब हालत ये है कि उन्हीं माफियाज ने पहले जिन्होंने जेट्स खरीदे थे अब वो यहाँ पर इनको लेकर जा रहे हैं, इनको ला रहे हैं, पैसा खर्च हो रहा है, लेकिन कोई देखने वाला नहीं क्योंकि आप इन पर हाथ नहीं डाल सकते। फिर फहाशी जो बाजार इस वक्त फहाशी का पाकिस्तान के मीडिया के जरिए, ड्रामों के जरिए इस वक्त ऑन एयर हो चुका है, उसको इमरान खान कंट्रोल ही नहीं कर पा रहे। आने वाले दिनों में हालात जो है वो पाकिस्तान का जवाल तरीन पजीर टाइम शुरू हो चुका है, जिसको अगर आपने अभी कंट्रोल ना किया तो आप आगे नहीं कर पाएंगे। आगे अयान अली के क्या जरदारी के साथ केसेस नहीं निकले? ये आपकी जितनी फैशन इंडस्ट्री है इसके अंदर पैसा चलता है। ये आपको क्या लगता है कि जिन्होंने मुखालफत की है कि बदफेली करने वालों को सजाए मौत नहीं देनी, उनके पीछे क्या आपको सियासतदान नजर आते हैं? आपकी फैशन इंडस्ट्री पूरी भरी भरी है, जिन्होंने हफ्ते की रात को पार्टीज जो उनकी होती हैं सैटरडे और संडे नाइट को, उन पार्टीज के अंदर बच्चे सप्लाई किए जाते हैं, उनको कौन रोकेगा?
इमरान खान हुकूमत के लिए ये इम्तिहानात की घड़ियां हैं और आने वाला वक्त उनको दोबारा अब चांस नहीं मिलना अगर उन्होंने इस माफिया को कंट्रोल नहीं किया। टोटली आउट ऑफ कंट्रोल होता जा रहा है। एक तरफ कौम मर रही है और दूसरी तरफ नंगे धड़ंगे आपके जाकर अरबों रुपया बहा रहे हैं, लेकिन उन माफिया को कोई पकड़ने वाला नहीं है क्योंकि उन माफिया की जड़ें आपकी हुकूमत से लेकर वजीर, अपोजिशन, तमाम माफिया तक जुड़ी है जिसको कंट्रोल करना आपके बस में नहीं है। दोस्तों, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।